चल रहा है और इतना कुछ हंगामा हो रहा है कि अगर मैं कहने को आऊं तो शायद कैमरे के सामने से हटूं ही नहीं। हर रोज एक नए स्कैम्स, हर रोज ये आरोप प्रत्यारोप, ये सब चलते रहेंगे। मेरे ख्याल से राजनीति और ऊपर उठने के बजाय रसातल में चलेगी। केजरीवाल साहब को कुछ मैसेज छोड़ना चाहेंगे आप अपनी ओर से? बस अब छोड़ दे दिल्ली। और हाँ, बस अब रहने दे, अब हो गया काफी, हमने देख भी लिया, खांसी भी सुन ली और उसका परिणाम भी देख लिया। और खांसी वैसे भी कंटेजियस होती है, दूसरों को भी आप क्यों दे रहे हैं खांसी सर्दी। तो थोड़े दिन तक जुदा हो जाए और अलग रहें, अलग थलग फिर एक जिंदगी होती है और इन लोगों को चैन की नहीं, सांस। लेकिन वो तो समाज के जो चल रहा है उसको बदलने की सोच से वो आए थे। तो आपको ऐसा नहीं लग रहा है कि 3 साल में उन्होंने बहुत कुछ बदला है? बहुत सारी उपलब्धियां वो लेकर आए दिल्ली के लिए, अगर जैसा कि वो कहते हैं। जैसा वो कहने वाला तो हमेशा ही कहेगा ये मेरी उपलब्धि है। कौन ऐसा कहता है? कौन ऐसा कमबख्त नहीं था जो आगे कहा कि मैंने 5 साल में कुछ नहीं किया, कुछ नहीं कर पाया, मुझे माफ कर दिए, मुझे 5 साल और दे दीजिए। वो तो हमेशा ही कहता है कि मैंने देखिए कितना कुछ